This plane is very commonly used as a FP. जेट की जगह प्रोपेलर लगा दिया है, तो मेड आउट ऑफ थर्मोकोल जो नॉर्मल अपना फ्रिज वगैरह की पैकिंग में आता है। इस समय बेंच हमारी चेंज हो गई है, पहले बेंच उधर से आ रही थी, अभी बेंच उधर से आ रही है।